अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग। मेरे चैनल माय पेट जर्नी में आपका वेलकम है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे जानवर बैठे हुए हैं। धूप हो रही है और जो है वो धूप के अंदर जो है हमारे जानवरों को छाँव मिली हुई है आराम से। आप देख सकते हैं जो ये नेट लगाया हुआ है, नेट जो है हमारे काम आ गया। तो पहले थोड़ा दरवाज़ा बंद कर देते हैं ताकि मक्खियाँ अंदर ना आएँ। तो दोस्तों देख सकते हैं आप हमारे जानवर जो हैं वो शेड में बैठे हुए हैं आराम से और रिलैक्स कर रहे हैं। दोपहर का टाइम है, धूप का टाइम है, तो ये जो है वो इनका रेस्टिंग टाइम होता है। जो हमारा बछड़ा भी बैठा हुआ है आराम से, मट्टी भी जो है वो बिछी हुई है इसके ऊपर सॉरी, इसके नीचे मट्टी बिछी हुई है, आराम से रिलैक्स कर रहे हैं। तो उसको थोड़ा चारा खिला के देखते हैं खाता है या नहीं खाता। चारा हमने यहाँ पे जो है और मंगवा लिया था, ये चारा सारा रखा हुआ है इसका। दोस्तों जानवर को खाना खिलाना अलग ही जो है वो मज़े का काम है, इसमें जो है वो सुकून मिलता है। तो देखें किस तरह से माशाल्लाह से प्यार से जो है वो जानवर जो है वो चारा खा रहा है। खाओ। माशाल्लाह से देखें ज़रा, खूबसूरत जानवर है और माशाल्लाह से देखें थोड़ा गुस्सा करता है कभी कभार, लेकिन आप देखें ना प्यार से जो है वो खाना खा रहा है। ये लो, यहाँ पे रख रहा हूँ, यहाँ पे चारा खा लेना। दोस्तों जानवरों की तो बात हो गई। हमारे जानवर तो यहाँ पे बैठे हुए हैं, रिलैक्स कर रहे हैं छाँव में, और बकरे भी बैठे हुए छाँव में रिलैक्स करें। लेकिन आपके लिए एक और गुड न्यूज़ है। तो गुड न्यूज़ क्या है वो तो आपको जो है वो थोड़ा सब्र करना पड़ेगा जानने के लिए। आए चलते हैं पहले अंदर और आपको जो है वो गुड न्यूज़ दिखाते हैं। तो दोस्तों गुड न्यूज़ ये है कि हमारा मिट्ठू जो है वापस आ गया। देख सकते हैं आप माशाल्लाह से। दोस्तों इस बार आप माशाल्लाह कहना मत भूलिएगा, माशाल्लाह कह दें पहले। हमारा मिट्ठू जो है वो जो है एंट्री हो चुकी है उसकी वापस। और ये थोड़ा सा गुस्से वाला है, इसको हमें थोड़ा सेट करना पड़ेगा, इसको थोड़ी ट्रेनिंग वगैरह देनी पड़ेगी ताकि ये जो है वो फुली ट्रेन हो जाए। अभी थोड़ा गुस्से में रहता है, इसको आए निकालते हैं और निकाल के आपको दिखाते हैं। ये देखें ज़रा, आओ मिट्टू। थोड़ी सी जो है ना वो ये बाइट भी करता है इसको, क्योंकि अभी आदत नहीं है। जिसके पास से मैं इसको लेके आया था उनका ट्रेन था ये, तो अभी थोड़ा मेरे से जो है इसको आदी होने में थोड़ा टाइम लगेगा। आप देख सकते हैं माशाल्लाह से मिट्ठू। ये थोड़ा बड़ा दाना मैं लेके आया हूँ, तकरीबन 6 से 7 महीने इसकी एज है। और इसको अभी हम जो है वो ट्रेन करेंगे, क्योंकि जहाँ से मैं लेके आया हूँ वो लोग प्रॉपर इसको टाइम नहीं देते थे, तो जिसकी वजह से ये प्रॉपर जो है वो इतना ट्रेन नहीं है। और ये इसकी जो है वो थोड़ा आदत ख़राब हो गई है, तो इसको हम जो है प्रॉपर ट्रेन करेंगे, इसको टाइम देंगे ताकि ये प्रॉपर जो है बाइट भी ना करे और हमसे जो है वो खेले भी। तो आप देख सकते हैं थोड़ा इसकी आँखें देखें गुस्से में। आओ, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। दोस्तों हाथ पे तो आता ही है, लेकिन थोड़ा सा भी गुस्सा कर रहा है। आ जाओ मिट्टू आ जाओ। देख सकते हैं आप हाथ पे तो आता है, लेकिन फिर भी हमने इसको जो है थोड़ी ट्रेनिंग वगैरह देनी पड़ेगी। और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हमारा पहला वाला पैरेट जो है वो उसकी डेथ हो गई थी, तो वो मैंने कहा था कि हमारा पहला पैरेट था जो कि हमारे जो है चैनल पे मतलब समझें कि जिससे मैंने स्टार्ट लिया था अपना चैनल का। और उसके बाद फिर जो है वो उसकी डेथ हो गई थी अचानक से। उसका व्लॉग आप देख सकते हैं हमारे वीडियोज़ में जो है वो शामिल है। तो ये हम जो है वो आज ही मैं इसको ख़रीद के लाया हूँ। तकरीबन ये मुझे 6,000 रुपये का पड़ा है। और आप देख सकते हैं थोड़ा बड़ा पीस है, तकरीबन 6 से 7 महीने इसकी एज है। बाकी वही मैंने दाना वगैरह डाला हुआ है इसको, क्योंकि ये तो अब जो है वो बड़ा पीस है, सेल्फ पीस है, तो इसको दाना भी डाल सकते हैं और जो फ्रूट्स वगैरह जो खाता है वो भी खा सकते हैं। तो ये जो है वो आज की अपडेट थी, जिसमें हमने आपको अपनी कुर्बानी के जानवरों की अपडेट दी और पैरेट की अपडेट दी कि हम जो है वो न्यू पैरेट लेके आए हैं और उसको हमें ट्रेनिंग देनी पड़ेगी ताकि ये जो है वो पूरा सेट हो जाए। तो हमें जो है वो आज के लिए इजाज़त दें। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और फ़िलहाल हमें दें इजाज़त। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।